आज फिर से नेक्स्ट वीडियो लाए हैं। ये है BS6 बाइक, जो कि इसमें दोस्तों क्लच प्लेट कट चुकी हैं और हम क्लच प्लेट डालेंगे दोस्तों। स्प्लेंडर BS6 है। ये क्लच प्लेट है हमारी हीरो। जेन्युइन पार्ट्स दिखा रहे हैं दोस्तों। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए दोस्तों। अब इसमें हम क्लच प्लेट डालेंगे दोस्तों। पहले इसको हम ये क्लच कटोरा है जो कि इसमें लगाया जाता है। क्लच कटोरा लगाएंगे। ये हमारी क्लच हाउसिंग है। इसको हम पोंछ के वैसे ही सेट करेंगे दोस्तों। इसको ऐसे सेट कर लिया। उसके बाद हम ये सेट आ गए अब सेंटर दोस्तों। अब सेंटर है। ये हमारी क्लच प्लेट है। देखते हैं एक कंपनी से आई है लेके और इसमें ये हीरो लिखा हुआ है। हीरो दिख रहा होगा दोस्तों। अब इसको हम फिट करेंगे। पहले सब सेट कर लेते हैं। एक एक फिट करेंगे। ये हमारी हीरो की क्लच प्लेट है। हम ऐसे फिट करते हैं सीधा उल्टा, तो नाम लिखा होता है हीरो पार्ट्स। ये हीरो लिखा हुआ है। इसको हमने साइड रखेंगे जो कि बाहर साइड रहता है दोस्तों। फिर इसको ये हमारी सेट हो गई है। अब सेंटर क्लच प्लेट ये कंप्लीट हो चुका है प्रोसेसर। अब इसमें हम ये हमारी पतली सी वाशर है, ये यहाँ लगती है। इसके पहले और इसमें टूटे हुए लाक लगाएंगे। ये हमारे दो टूटे हुए हैं। इसको हम कैसे फंसाते हैं देखते रहिए। इसको हम ऐसे कर लेते हैं और इसको ऐसे कर लेते हैं। और ये कटोरी दरवाज़ा होता है जो ऐसे लगता है। ये लग चुका है। अब हम अपने हाफ सेंटर को ऐसे ही ऐसे पकड़ेंगे और इस आगे से हल्के हाथों से ऐसे ये सेट कर लिए दोस्तों। अब जब भी दोस्तों आप क्लच बांधें तो ये छोटा सा बूंदी का निशान अंदर साइड होना चाहिए ऐसे। और अब हम इसका क्लच वाला बोल्ट लगाएंगे। ये क्लच का बोल्ट है जो कि छोटा लगा रहता है और रोटर में बड़ा लगा रहता है। ये हमारी टी है जो कि रोटर अब सेंटर को रोकती है।
इसे हम कायदे से टाइट कर लेंगे और इसको हम यूँ नचा के जरूर देखेंगे, फ्री होना चाहिए। और ऐसे काम कर रहा है क्लच हमारा अच्छी तरह से। दोस्तों अब इसमें हम 4 स्प्रिंग लगाएंगे। जो क्लच वाली स्प्रिंग होती हैं वो 4 स्प्रिंग दोस्तों ऐसे लगाएंगे। और ये हमारी दोस्तों ये हमारा क्लच वायरिंग और मैकेनिक साहब अभी बिजली की आप दिक्कत कर रही है। अभी देख रहे हैं भाई सॉकेट लग रहा था अपना, ये रखो यही ऐसे अपने आप लग गया। स्प्रिंग नहीं। हाँ अभी हम जा रहे सामान ले, एक स्प्रिंग ला दे वो इमा लगा दे सामने आगे बढ़ के, यही ऐसे बिल्कुल वही राड कर देगा। यहां भी है इमा कौन लगाते हैं इमा गड्ढा दिखा टपर नहीं रहती बिल्कुल सॉकेट देखिए मालूम है सारी गाड़ी और भी दे रही है। मान के रुके लगा दिए। हां एक बार अगर कोई गलती लगा दी ना तो बोल रहा है भैया ये काम क्या लगा। अभी आना थोड़ी देर में जा रहे हैं सामान ले घर के लिए ठीक है। चाय का अपन नंबर दे दो। अरे ले ही भी भैया आधा घंटा भाव आधा घंटा बाद। अरे भाई मान लो अभी 5:30 तक 4:30 तक का। हाँ सारे बोल्ट कायदे से दोस्तों चार कर लेंगे। उसके बाद हम ये स्प्रिंगें होती हैं अंदर की साइड इसको दबा देंगे जो कि हाफ सेंटर में टच ना करे। ये हो गया हमारा प्रोसेसर। और ये हमारा क्लच प्लेट के नीचे लगती है ऑयल प्लेट। ये ऑयल प्लेट है दोस्तों, ये ऑयल प्लेट है जो कि ऐसे लगेगी। और इसका 8 नंबर नट होगा। 8 नंबर इसको ऐसे कर लेंगे। हल्के हाथों से इसको पहले फंसा लेते हैं। इसको फिर कायदे से टाइट कर लेंगे, ढीला ना हो। अगर ढीला हो गया तो फंसेगा, लड़ेगा। दोस्तों अब हमारी बारी है रूटर की। ये रूटर BS6 में छोटा आने लगा है, इसका पहले बड़ा आता था दोस्तों। ये पहले बड़ा आता था और छोटा आने लगा है। इसमें भी एक छोटा सा सेंटर दिखाई देता है। इसको पहले हल्के हाथों से टाइट कर लेंगे। ये हमारी प्लेट है ऑयल प्लेट, जो कि रूटर के ऊपर लगी होती है दोस्तों। इसको ऐसे लगा लेते हैं और इसके 4 पेंच होते हैं, वो 8 नंबर पेंच होते हैं। इसको भी हम कायदे से भी टाइट कर लेंगे।
दोस्तों क्लच का कार ओपन हो चुका है।